is smoking. दो गए। कैसे भोसड़ी के उतरे नहीं है कि हम मार जाएंगे यार, उतर जाएं। चढ़े नहीं हेलीकॉप्टर पे। सुधरने दे होंगे। जाओ आगे। Mark the location. मेरे से गिर गए। Help! A weapon crate has been activated. चलो, मुझे भी दिखाई दे रहा है। ओ ये क्या? ब्रो, इस साइड वाला नहीं दिखाई दे रहा मुझे। ग्लिच से दो नजर आ रहे Marked a location. Marked a location. हैं। यहाँ गिरा, इनको नहीं मार। इनको छोड़ो यार, इन बेचारों को ऊपर रहने दो दूंगा। Watch out! अच्छा, उतारता हूँ। इधर है बंदा भाई। मैं क्या, तुमने मारा तो मारा किस तरह यार?
दूर से दूर से भी कैंपिंग हो रही है। फ्यूल मिल गया ब्रो। इसका डैमेज फारक कर दिया यार इन्होंने इस बार। आ जाओ आ जाओ। वो फ्यूल भी भर दिया ना, थोड़ा सा फ्यूल मिल गया। रिपेयर कर दो और इसको रिपेयर करो रिपेयर। तमाम। यार ना करो, गिरोगे मार दोगे। रिपेयर कर दो तो मर जाएंगे। ओए चलो चलो, इसके अंदर बंदा है, इसके अंदर बंदा है एक रॉकेट के पास। अच्छा मारो। मैं भी किल कर सकता हूँ, मैं भी किल कर सकता हूँ। हाँ हाँ करो। इसी में गुस्सा था, जब रिकॉर्डिंग स्टार्ट करूँ रिकॉर्ड नहीं होता। और अगर रिकॉर्डिंग स्टार्ट होता भी है ना तो स्टोरेज की प्रॉब्लम होती है बहुत। नहीं ब्रो, हमने प्लेयर मिली। पीछे है कोई, पीछे को बंदा किधर है? करो, यहाँ पे है, ये यहाँ पे। ऊपर हैं बंदे। कुछ है नहीं। वो सामने गया, सामने। ब्रो ये क्या यकी है यार, इसको भी खोल रहे यार। नहीं ब्रो, किसी मैच में भी नहीं खुला। सब मैचों में। अभी पता क्या होएगा, थोड़ी देर बाद ये आ जाएंगे सामने। नहीं मुझे नहीं हुआ। बस फिर वही मसला है, रीस्टार्ट करना पड़ेगा। ब्रो ये मेरी तरफ आ गया कहीं।
नहीं ब्रो, क्रेट दो आपको। बस तो बंदा Watch out! क्या चाहते हो? और आप डैमेज काफी होगे नीचे जरा सेफ हो थोड़ा। देखो, हेलो हेलो, भाग गयो। Watch out! ब्रो सर्कल में आओ, इधर आओ सर्कल में अंदर। अंदर स्कूल में बंदे हैं, स्कूल में। वो जो पीछे लेटे हुए थे वो किधर है? Our vehicle is पीछे smoking! यार। ये इधर स्मोक में आया एक। वो इसके पास चार है। ओए होए, सारे गए। हाँ। इसी का साथी होएगा। अरे दरवाजे पर आई था, उतर गया, साल मार गई अद्दी तो। मार दी। बंदा आया। ये किधर है जिसको मारा है?
इसको ओए यार क्या भी कर लिया। वो लूट का ना नहीं मैं भी क्या था कहीं ना कहीं तो था। नहीं नहीं जैनवन बंदा है मिनाली। ओ यार क्यों बुरी रहा हूँ। वो बाहर चला गया, बाहर आ गया बाहर। भोसड़ी के बुलाया तो भाग रहा क्यों तो नीचे। यार तो अंदर चला गया जानवर बन। पूरा नीचे ऊपर बैठो वो मार रहे हो ना, बैठ जाते ना। नहीं यार मैं आपको बैठाने आया हूँ नीचे यार, चलाओ अब वो। तो हमारे पास हेलीकॉप्टर ही नहीं है कोई और। हालांकि मैंने उसको टैब दिया खाली। से मार दिया कमीने ने। नहीं ब्रो रिवाइव करोगे तो बचेंगे।